हेलो एवरीवन, नमस्कार, जय जगन्नाथ। आज आपण मानक सहित गोटे बहुत ही माने गोटे नुआ रेसिपी तो नुह आम पारंपरिक रेसिपी जोटा कि हूँ क्षीर काकरा। बहुत ही सॉफ्ट आ ऊपर पूरा क्रिस्प देखु आते फुलिकी केते सुंदर सॉफ्ट भी देखु मुझे भीतर देखई दूची पुराटा केते जूसी अच्छी आ भीतरटा केते सुंदर देखा जाउची। तो खाइबा को भी बहुत ही बढ़िया थिला, पूरा सॉफ्ट थिला पिठाटी। तो चलतु देखिए मुझे केमी बनइली। तो से मुझे गोटे माने जगार ये सुजी नहीं जाऊँगी गोटे कप ये गिनारे मापिकी मु नौची मेजर करके आपड़ जो थे ने मेजर करके ही ने। तो ये मुझे गोटे गिना सुजी और गोटे गिना अट्टा नहीं जाऊँगी। तो ये टिके आम लुण देकी आपको मिसई नहीं जावा स्वाद अनुसार लुण देकी जेहेतु आम क्षीर रे जंतीबा। तो लुणटा आम अटारे मिसईदेले क्षीरटा आउ माने लुण पकेबार टेंशन नथिबो आम जंतीबा आराम से। तो पुणी लुण आउ पछरे पकई हो नथिबो ना। तो ये मिसईकी मु रखी देइथली साइड करी। तापरे पुरटा भाजी नहीं जिबा। पुरटा भी ठंडा हवा जरूरी, नहले पिठाटा गरम पुरे तो गढ़ी हेबनी। तो ये से मु गुड़ नहीं जाइए गोटे कप गोटे गिना आउ छेना नहीं जाइए 2 गिना। छेना आमर यहाँ जो दही छेना आप चाहिए नड़िया भी करें, ना छेना और नड़िया को मिसईकी भी करें। जेहेतु घरे टिके नड़िया एते खाइबा को कि पसंद करते तो मुझे खाली छेना रे ही बनई दूची। तापर ये माने गुड़ सहित छेना को पूरा भल से तार सब पानी सुखिया पर्यंत ताको भल से भाजीदेवी। बेसी कड़ा करें ना पुरटा टाण हो। तो हल्का मॉइस्चर थिबो तो से पर्यंत आम भाजवा। टिके ड्राई ड्राई हो आसले एबे तो छेनारू पानी बाहर तो टिके टाइम लगे पुरटा भाजी होगा को। तो ये देखो बहुत सारा पानी बाहरी। तापर आम आउ टिके पानी ड्राई हो गला परे तापर आम ऐड करबा एठी गोलमरिच और गुजराती को छेचिकी। आ द्वारा बहुत ही बढ़िया लगे पुरटा। गुजराती बास्ना और गोलमरिच टिके राग राग आ मिठा पुरटा जेहेतु तो बहुत ही भल लगे। तापर आम पुर को भाजी दबा रेडी हो गलानी आम पुर शेष ही आम ऐड कले गोलमरिच गुजराती गुंड। तो ये मुझे बसई दूची जोटा जंती भी। तो सब बेले जंतीवाई गोटे मोटा पात्र ही ने। ये मुझे घी दे दूची गोटे टीस्पून जेहेतु क्वांटिटी बहुत कम अच्छी तो से हिसाब से ही मेजर करके आपने आपड़ सुजी ने डबल क्षीर आउ अट्टा ने इक्वाल। माने मुझे जेहेतु सुजी गोटे गिना अट्टा गोटे गिना नहीं तो सुजी नेली 2 गिना क्षीर अट्टा नेली गोटे गिना क्षीर टोटाल ये 3 गिना क्षीर नेली। तापर ये क्षीर फुटीगला से पान मधुरी दे दूची। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आसो ताकू देकी ताकू भल से मिसई नहीं जावा। आपड़ चाहिए क्षीर और पानी को मिसईकी भी यूज करें से भी पिठा बहुत ही भल बन। तो ये आमर मु ऐड कर दूची हाफ गिना माने चीनी जेहेतु टिके खड़ीटा मीठा न लगे भल लगनी। तो अल्प टिके चीनी ऐड कर देकी तापर मिसी गला परे आम जो मिसईकी रखी अट्टा और सुजीर मिक्सचरटा सेटा को देकी जंतीबा। तो ताको कंटिन्यूअसली गोलेबा जमती आमर जंतुणी प्रस्तुत करा जाए। तो ताको कंटिन्यूअसली गोले गोलेकी पूरा जिते ड्राए हो से आमर रेडी हो जंतुणी। आउ ये जंतुणीटा टिके सॉफ्ट रहिबो आ पिठाटा भी बहुत ही सॉफ्ट बनिबो। आपण निश्चय बनइबे आ तापर देखिबे जे पिठाटा केते सॉफ्ट बनुची आ पूरा कौलिया ही बनिबो। एटी देखंतु हमरा जंतुणी पूरा रेडी हो गलानी आ केते क्षीर रे जेहेतु आमे जंतीचे तापर अट्टा भी पड़ीची तो जंतुणीटा केते सॉफ्ट देखाउची। तापर एटा आउ टिके आउ गोटे 2 मिनिट एपट सेपट कर देबा रेडी हो गलानी हमरा जंतुणीटा। तापर ये मुझे गोटे थाली को ट्रांसफर कर नहीं जाइए ताको एमती स्पैचुला साहाय्य स्प्रेड कर दूची जहाँद्वारा कि मैंने बहुत ही गरम अच्छी ना गरम गरम बिल्कुल भी हाथ लगेबेनी। हल्का ठंडा होला परे ताको चकटिबा। हल्का उषुम थिला बेले न चकटिले सेटा मिसिबनी भल से। तो ये मुझे हल्का जो उषुम अच्छी ताको भल से चकटी नहीं जावा हाथ टिके घी लगेगी कहीं जेहेतु आमर जंतुणीटा बहुत ही सॉफ्ट तो हाथ में टिके लगे। तो घी लगे चकटिले आराम से आपड़ चाहिए रिफाइन तेल भी लगे पारे किसी असुविधा नहीं। घी टिके बहुत ही भल फ्लेवर आसो बास्ना गोटे हम। तो ये जंतुणी आमर रेडी हो गला पूरा भल से स्मूथ की चकटी नहीं गली। तापर आउ टिके घी मारिकी आम पिठा गढ़ा। पिठा आमर जमती न काकरा जमती आमर गढ़ा जाए
आउ टिके मुझे हाथ में चकटी दूसरी भलसे जहाँद्वारा कि पिठाटा टिके माने पूरा क्राक फ्री बनिबो बिल्कुल भी फाटबनी। तो ये देखो ताको भल से चकटिकी जिते आम हाथ में एमती देखो पिठार जंतुणीटा केते सॉफ्ट होती बिल्कुल भी साइड रू फाटुनी। तो ताको फाटवाक ही देवेनि जदि फाटुची तो ताको हाथ में भल से चकटिकी ताको पूरा स्मूथ बनइबे खड़ीटा जमती न फाटिबो फाटिले पिठा भी फाटिबो। तो ये मुझे भितर बेसी माने ओभर भी देवेनि आपण पुर नहले पिठाटा फाटिबो। तो ये मुझे गोटे चामच ही पुर देइछि ताको टिके पुर को दाबी देकी तापरे आपण पिठार सेप हिसाब से आप पुर देवे कहीं मुझे साइज जी रखी से हिसाब से पुरर क्वांटिटी कम बेसी करेंगे। आपड़ जदि पिठार साइज छोट करुवे आ पुर गोटे टेबल स्पून देवे तो सेटा फाटिबो ही फाटिबो। तो पिठार साइज देखिकी आप पुरर क्वांटिटी एपट सेपट करेंगे। तो ये पूरा भल से हाथ में जमती पूरा माने सजेला परिका पूरा सुंदर करके पिठा को गढ़ीदबा कौटी जमती टिके भी फाटबनी। तापर हाथ में टिके हल्का एमती चेप्टा करदबा तापर ये फुलिले बहुत ही सुंदर देखा जमती कि आप स्टार्टिंग रू देखी। तो सेप केते माने बड़ देखा जाउथला। तो ये मु गरम तेल रे दे दूची पिठा को। एबे हमरा आंच पूरा हाई अच्छी हाई फ्लेम रे पिठा आम प्रथम ऐड करदबा तापर गोटे साइड हो गला परे तापर मीडियम करदबा हमर गैस रो फ्लेम को तापर सेटा मीडियम रे कुक हबो। तापर एठी देखंतु पिठा आपन जतबेले ऐड करिवे टिके छाड़ी छाड़ी ऐड करिवे जेहेतु ये पिठारा बहुत ही सॉफ्ट थाए। तो सांगे सांगे पकेकी केबे भी माने किछि भी मारिबेनी जाली की खरिका किछि भी मारिबेनी नहले पिठा फाटिबो। पकेकी प्रथमे ताकू छाड़ी देबे तळपट हो गले ताकू लेउटेइबे स्पून साहाय्य रे जेमती मु लेउटेकी देखैली। तापर ताकू धीरे धीरे गोटे गोटे करिकी एपट सेपट करिकी फ्राई करिवे। तलपटा आप हाई रे ही फ्राए करेंगे जदि तलपट भी लो रे फ्राए कर तो माने बहुत ही बेसी तेल पीजीव पिठाटा। तो से तलपटा आम हाई रे फ्राए करवा तापर ऊपर पटटा को आम मीडियम रे फ्राए कले सेटा भल से पूरा सीझीज आ पिठाटा केते सुंदर बनिकी रेडी होइछि देखंतु। आपण पिठार माने सेप भी देखंतु केते माने फुलिकी केते सुंदर देखा जाउछि। मु नहीं गोटे गिना गोटे छोट गिना रे मेजर करके नहीं सुजी आउ अटा आउ ये देखो मोर 7टी पिठा होइछि परफेक्ट साइज रही ना बेसी ना कम माने बड़ ना बेसी छोट। तो आपन से हिसाब रे क्वांटिटी देखिकी आपनकर जेतिकी दरकार से हिसाब रे ही अनुमान रे आपन बनेबे। आशा करुच्ची जे वीडियोटी भल लगी जदि भल लगी ताहले वीडियोटी को लाइक करदेवे और चैनल को सब्सक्राइब करने को बिल्कुल भी भूलिबेनी। रहुची नमस्कार।